12% अधिक अल्कोहल थिबा औषध बिना डाक्तरी प्रेस्क्रिप्शन में मिलिब नाही। केंद्र स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय पक्षरु एही कटकणा लगा जायछि। नूतन नियम अनुसार 30 मिलीलीटर रु अधिक परिमाण और 12% रु अधिक अल्कोहल थिबा समस्त तरल औषध को शेड्यूल H1 श्रेणीभुक्त करा जायछि। वर्तमान एही औषध गुडी को केवल जणे डाक्तर वैध प्रेस्क्रिप्शन देखाई ही किनि पारिबे। एही नियम आसंता जनवरी सारा देश में संपूर्ण भाव लागू हेब। पूर्व केतक आरोमेटिक प्रस्तुति स्वास्थ्य टॉनिक और काश सिरप रे 80% रु 90% पर्यंत अल्कोहल रहउतला। अनेक लोक यहाको विकल्प भाव निशा पाई व्यवहार करुथिले। निज इच्छार औषध दुकान आनी एभली सिरप पीवा अभ्यास को कमेबा एवं विशेषकर युवा वर्ग को निशा कबल रक्षा करने लगी यही कटकणा लगा जायछि।